Hello, my dear students. Welcome back to Balaji Online Classes. I am Sadia Khatun, and today I'll be teaching you mathematics of class 7th. I'll be teaching you chapter number 12 of your textbook, which is algebraic expressions. An algebraic expression comprises of variables, constants, and then the operation, the sign, which tells us that which operation is to be performed. For example, if I write 2x plus y. This is an algebraic expression. Why? Because these are the literals, or you can say variables. This 2 is a constant term, and this plus is the sign which tells us that the operation to be performed is addition. Now, when you have any algebraic expression, you have to see the number of terms. In this one, how many terms are there? 2x is one term and y is another term. So it means that this is one term and this is another term. So 2x plus y has two terms in it. Based on the terms, we can name the expression. If any expression has just one term, we can call it as monomial. Okay. If we are having just 2x, tick. So it has just one term. So that is why it will be known as monomial. 2x plus y. Two terms are there. That means this is a binomial. If any expression has three terms, like for example, 2x square plus 3x plus y. Three terms are there. So this is a trinomial. Trinomial. So these are polynomials. Poly means more than one. ठीक तो जब मोर देन वन टर्म्स हो जाते हैं तो वो हमें उसको हम लोग कहते हैं पॉलीनोमियल. तो ये बाइनोमियल ट्राइनोमियल इस तरह से आपके नेम्स होते हैं. उसके बाद भी अगर और भी ज्यादा टर्म्स होते हैं देन वी जस्ट सिंपली कॉल इट एज पॉलीनोमियल. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इज अबाउट द लाइक टर्म्स एंड अनलाइक टर्म्स. इफ वी हैव लाइक 2xy एंड अनदर टर्म इज 3xy एंड वन मोर टर्म इज 4x स्क्वायर y. So out of these terms, out of these three terms, which two are like? Like means आपको ये देखना है जो इनके factors हों वो same. ठीक है, यहाँ पर factors क्या है? X और Y. यहाँ पर factors क्या है? X और Y. यहाँ पर factors क्या है? इसके factors हैं X, X और Y. X square है which means X, X और Y है. यहाँ के factors हैं XY और यहाँ के factors हैं XY. तो आपको देखना है कि factors किसके same होते हैं. So this 2XY and 3XY, these two are the like terms. ठीक है, तो इस तरह से इनको like कहते हैं. और ये दोनों these are unlike terms. आपको बाद वाला देखना है, इनके factors जब different हो जाते हैं तो terms अनलाइक बन जाते हैं, और सिमिलर होते हैं तो उनको हम लोग लाइक टर्म्स कहते हैं. सो व्हेनेवर वी हैव टू ऐड और सब्ट्रैक्ट एनी एक्सप्रेशन, सो फॉर दैट यू नीड टू कीप इन माइंड वन थिंग, एंड दैट इज कि हमेशा एडिशन और सब्ट्रैक्शन ऑफ एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन तभी पॉसिबल होता है व्हेन यू आर हैविंग लाइक टर्म्स. ठीक, लाइक टर्म्स को ही ऐड करते हैं, लाइक टर्म्स को ही सब्ट्रैक्ट करते हैं, अदरवाइज एडिशन और सब्ट्रैक्शन नहीं होता है. आप उनको एज इट इज लिख देंगे. So let's take an example and solve it. This is the example of addition where you have to add these two expressions. So first of all, let's arrange them. 3x square plus 5y square, this is first expression, plus 2x square minus 2xy plus 5y square. Now let's open it. 3x square plus 5y square plus 2x square minus 2xy plus 5y square. Now you have to see कि जो भी like terms हैं आप उनको एक साथ रखिए. ठीक है, just bring them together. ये है x square का term और ये है x square का term. So you just keep them together. 3x square plus 2x square. Now y square का term ये है और y square का term ये है. So just bring them together. 5y square और ये 5y square. Now what is left? Just minus 2xy is left. ठीक, so 3x square plus 2x square दोनों like terms हैं, हम लोग इनको add कर सकते हैं. We will write it as 5x square. ये y square का term है, ये y square का term है, both are like terms. So we will add them 10y square. And इसके साथ कोई भी और term नहीं है तो it will be written as it is. So the answer is 5x square plus 10y square minus 2xy. Let's take an example of subtraction.
ये सब्ट्रैक्शन का क्वेश्चन है जिसमें आपको दिया गया है 5a² - 7b² - 2b फ्रॉम, फ्रॉम के बाद आपको ध्यान रखना होता है कि फ्रॉम के बाद जो भी एक्सप्रेशन है दैट विल बी रिटन फर्स्ट, आप इसको पहले लिखेंगे ठीक, फिर आप सब्ट्रैक्शन साइन लगाएंगे एंड उसके बाद फर्स्ट एक्सप्रेशन, मतलब इसमें से ये सब्ट्रैक्ट करना है, फ्रॉम में आपको ये चीज ध्यान रखनी होती है. नाउ ब्रैकेट विल बी ओपन एंड इन केस ऑफ सब्ट्रैक्शन व्हेन वी ओपन द ब्रैकेट वी नीड टू कीप दिस इन माइंड कि बाहर जितना भी है, जैसे बाहर सब्ट्रैक्शन का साइन लगा हुआ है तो अंदर सबके साइन चेंज हो जाते हैं, रिवर्स हो जाते हैं. ये प्लस में है तो दिस विल बिकम माइनस में, ठीक है, 5a² दिस इज इन माइनस सो इट विल बिकम प्लस 7b², ये भी माइनस में है तो अगेन इट विल बिकम प्लस 2ab. नाउ यू हैव टू अरेंज द लाइक टर्म्स टुगेदर. ab का टर्म यहां पर है और कहां पर है ab का टर्म, यहां पर. सो 3ab एंड प्लस 2ab दीज विल बी ब्रॉट टुगेदर. नाउ माइनस a² और ये वाला a² का टर्म है सो माइनस 5a², इसको भी मैंने साथ में लिख लिया. अब b² का टर्म ये है और ये है सो इनको भी मैं साथ में लिखने जा रही हूँ, 3b² प्लस 7b². नाउ 3ab प्लस 2ab लाइक टर्म्स हैं, इनको हम लोग ऐड कर देंगे, 5ab आ जाएगा. माइनस a² माइनस 5a², माइनस माइनस में हम लोग ऐड करते हैं और साइन माइनस का लगाते हैं. जब हम लोग इनको ऐड करेंगे a² और 5a², मतलब हो जाएगा टोटल 6a². नाउ प्लस और प्लस प्लस ही होता है, 3 + 7 हो जाएगा 10 और b² साथ में. सो द आंसर विल बी 5ab माइनस 6a² प्लस 10b². So till now we may have seen addition and subtraction of algebraic expressions. Now let's see the multiplication of algebraic expressions. Let's take two terms. अगर हमारे पास सिर्फ simply दो term है और उन दोनों terms को हमें multiply करना है, like for example 2xy multiplied by 3y. ठीक, ये दोनों monomials है, just one term is there in both these expressions और इसको हमें multiply करना है. First thing is that you have to multiply the constant term. कॉन्स्टेंट टर्म ये होता है जो आगे स्टोइकोमेट्रिक कोफिशियंट लगा होता है, इसको हम लोग कहते हैं कोफिशियंट. ठीक है, जो नंबर लिखा होता है दैट इज कॉल्ड कोफिशियंट. तो इसको और इसमें 2 है और इसमें 3 है, यू विल मल्टीप्लाई 2 एंड 3 फर्स्ट, तो आप कितना आ जाएगा, 2 3 आर 6. नाउ यू विल मूव टू द वेरिएबल पार्ट. यहां पर x है, यहां पर x का कोई टर्म नहीं है, दैट मींस x तो 1 ही रहेगा, मतलब रेज़ टू द पावर 1 रहेगा. y यहां पर भी है, y यहां पर भी है, y into y will give you y square. मतलब y raised to the power 2. So this will be the answer. 6xy² अब अगर हम लोग ऐसा कोई टर्म लेते हैं, ऐसा कोई एक्सप्रेशन लेते हैं जिसमें सिर्फ एक एक टर्म नहीं है, ठीक, कोई ऐसा टर्म होता है कोई लाइक x प्लस y मल्टीप्लाइड बाई 2x + 3. ठीक, सपोज आपको ये करना है, ये भी एक एक्सप्रेशन है, बाइनोमियल एक्सप्रेशन, और ये भी एक बाइनोमियल एक्सप्रेशन है और आपको इनको मल्टीप्लाई करना है. सो एक फर्स्ट वाले एक्सप्रेशन में से आपको सबसे पहला टर्म पिक करना होता है, दैट इज x, और इसको पिक करके आप दूसरे वाले पूरे एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, दैट इज 2x + 3 के साथ. x को आपने पिक किया और इस पूरे एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लाई किया. नेक्स्ट आप पिक करेंगे सेकेंड टर्म और अगेन उसको पूरे बाद वाले पूरे एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे. नाउ दिस ब्रैकेट विल बी ओपन्ड एंड नाउ वी विल स्टार्ट मल्टीप्लाइंग. 2x और x, इट विल गिव यू 2x² प्लस x इनटू 3 विल गिव यू 3x प्लस 2. हम लोग पहले हमेशा कांस्टेंट टर्म लिखते हैं, बाद में वेरिएबल लिखते हैं, दैट इज व्हाई आई हैव रिटन 2 फर्स्ट. और y इनटू x जो हो जाएगा, आप xy भी लिख सकते हैं, yx भी लिख सकते हैं, ठीक, प्लस y इनटू 3 विल गिव यू 3y. अब आपको देखना है कि क्या कोई लाइक टर्म्स हैं, अगर कोई लाइक टर्म्स होंगे तो आप उनको ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, बट अगर कोई लाइक टर्म्स नहीं है, जैसे यहाँ पर हमें कोई लाइक टर्म्स नहीं दिख रहे हैं, सो दिस विल बी द फाइनल आंसर. चलिए नाउ आई वांट टू टेल यू सम ऑफ द आइडेंटिटीज. आइडेंटिटीज क्या होते हैं, जो प्रूवन आप ये कह सकते हैं कि जैसे इक्वेशन होती है तो वो किसी पर्टिकुलर एक वैल्यू के लिए, वेरिएबल की एक पर्टिकुलर वैल्यू के लिए वो ट्रू होती है, बट आइडेंटिटीज आर ट्रू फॉर ऑल द वैल्यूज. आप उसमें कोई भी वैल्यू पुट करिए, आइडेंटिटीज हमेशा ट्रू होती हैं. ठीक है, तो यहाँ पर आपको कुछ आइडेंटिटीज पढ़नी है. लाइक अगर आपके पास होता है a प्लस बी और इसका स्क्वायर होता है, मतलब a प्लस बी मल्टीप्लाइड बाई a प्लस बी, जैसे अभी आपने मल्टीप्लीकेशन ऑफ एक्सप्रेशन पढ़ा, तो उसमें अगर आपके पास एक एक्सप्रेशन है, उसी को आपको उसी एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लाई करना है, तो आपको पूरा वो फॉलो करने की जरूरत नहीं है मेथड, आपको जस्ट इसमें रख के
और आप इस आइडेंटिटी के थ्रू निकाल सकते हैं. व्हाट इज द फॉर्मूला? ए प्लस बी होल स्क्वायर गिव्स यू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू इंटू ए इंटू बी. ठीक है, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी. अगर आपके पास ए माइनस बी होल स्क्वायर है, देन यू गेट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी. ठीक, एंड वन मोर इज देयर, जहां पर आपको ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर दिया होता है. ठीक, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर गिव्स यू ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी. तो ये आइडेंटिटीज आप यूज कर सकते हैं वेन एवर यू हैव टू फैक्टराइज. अगर आपको कभी फैक्टराइज करना होता है तब भी, या फिर कभी आपको प्रोडक्ट निकालना होता है उसी एक्सप्रेशन का, उसी एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लाई करना होता है, तो फॉर दैट यू कैन यूज दीज आइडेंटिटीज. नाउ वी कम टू द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज फैक्टराइजेशन. वी हैव दीज टू एक्सप्रेशंस. ठीक है, इनको हमको फैक्टराइज करना है, तो आप आइडेंटिटीज का ध्यान रखिएगा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि उनका यूज करके आप फैक्टराइज कर सकते हैं. यहां पर आप देख सकते हैं p मल्टीप्लाइड बाई x प्लस y माइनस q मल्टीप्लाइड बाई x प्लस y. व्हाट यू कैन सी इन दिस, x प्लस y इज देयर इन दिस टर्म ऑल्सो एंड x प्लस y इज देयर इन दिस टर्म ऑल्सो. दैट मीन्स वी कैन टेक इट एज कॉमन, x प्लस y को हम लोग कर लेंगे कॉमन. ठीक, नाउ अब हमें क्या मिलेगा अगर हम इसको दोनों x दोनों टर्म्स में से x प्लस y को बाहर निकालेंगे. इस टर्म में बचेगा सिर्फ p और इस टर्म में बचेगा q. सो अब हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं x प्लस y p माइनस q. दिस इज द फैक्टराइजेशन ऑफ दिस एक्सप्रेशन. मतलब ये दो फैक्टर्स हैं, x प्लस y एंड p माइनस q फैक्टर्स हैं इस अगर हमको इसका फैक्टराइजेशन करना होता. नेक्स्ट फैक्टराइजेशन इस तरह का भी आपके पास आ सकता है, 9x स्क्वायर माइनस 25y स्क्वायर. अब आपको याद होगा कि मैंने अभी आपको बताया ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर वाली आइडेंटिटी. ठीक है, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, 9 किसका स्क्वायर होता है, 3 का. तो 3x का होल स्क्वायर इसको लिखा जा सकता है, बिकॉज 3 का स्क्वायर है 9 और x का स्क्वायर होता है x स्क्वायर. सो वी कैन राइट 9x स्क्वायर एज 3x होल स्क्वायर. सिमिलरली यहां पर भी हम लोग जानते हैं कि दिस इज द स्क्वायर ऑफ 5. सो 5y होल स्क्वायर, होल स्क्वायर मतलब ब्रैकेट में लिख दिया. अब आप देखिए, अगर ये पूरा 3x को आप a सपोज कर लें और 5y को b सपोज कर लें, तो a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर बन रहा है. और a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर आइडेंटिटी का हम लोग लिखते हैं a प्लस b इंटू a माइनस b. तो a है आपका 3x प्लस b है आपका 5y, a प्लस b और मल्टीप्लाइड बाय a माइनस b, a माइनस b. सो 3x प्लस 5y, 3x minus 5y. This is the factorization of this expression. Student, this was it. Your chapter is completed. I have explained you all the topics, all the concepts included in this chapter. I hope you have understood everything. In case of any doubt or any query, you can ask me in the live class. I'll explain you there. The solutions of this chapter will be provided on School Mitra app. Download it from there and complete your work. And I'll meet you in my next video. Do remember Sadhya Ma'am's rule that maths comes by practice.